Very good morning, dear students. Welcome to my YouTube channel. It is Gurukul Academy of Chemistry by Sanjay Roy. Now, dear friends, we can start our chapter, that is alcohol, phenols and ether, where we can finish up to reaction of alcohol where the cleavage of CO bond can take place. वहाँ पे हमने देखा था formation of alkyl halide by using hydrogen halide. Now today we can discuss very important reaction, that is formation of alkyl halide by using phosphorus halide and thionyl chloride. आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? Preparation of alkyl halide by using phosphorus halide as well as thionyl chloride. These two reagents are very important, right? तो उसको हमको यहाँ पे सीखना है, उसके बाद हमारा formation of alkyl halide यहाँ पे finish हो जाएगा. Right, so let's start with the formation of hydroalkyl halide by using phosphorus halide. And उसके बाद हम लोग देखेंगे thionyl chloride. Right, now यहाँ पे phosphorus halide मतलब क्या होता है? यार two type of phosphorus halide are there. अब दो type कौन से? First, phosphorus trihalide and second one is phosphorus pentahalide. So there are two type of halides, that is phosphorus trihalide and phosphorus pentahalide. The general structure of phosphorus trihalide is PX3 and general structure of phosphorus pentahalide is PX5. PX5 is a general structure, right? Now phosphorus trihalide, where X may be chlorine, bromine or iodine. If it is chlorine, तो हम लोग इसको और bifurcate कर सकते हैं, depend on X. First PCl3, then PBr3, then Pi. Phosphorus trichloride, phosphorus tribromide and phosphorus triiodide. ये तीन reagent यहाँ पे हैं. Phosphorus pentahalide में हमको क्या पढ़ना है यहाँ पे? It may be PCl5, it may be PBr5 और it may be Pi5. ना इतने प्रोबेबिलिटी हो सकते हैं रिएजेंट के. अब उसमें से अगर हम लोग इनकी स्टेबिलिटी की बात करते हैं तो फास्फोरस ट्राइक्लोराइड इज अ स्टेबल, बट बाकी के दोनों क्या है? अनस्टेबल है. और हमको एक चीज पता है कि अगर अनस्टेबल रहता है कोई चीज तो उसका प्रिपरेशन कैसे होता है? बोलो. It can be prepared by in situ generation. उसको हम लोग कैसे prepare करते हैं? In situ. तो in situ अगर मुझे convert करना है तो PBr3 को जब मुझे बनाना है तो हम लोग क्या use करते हैं इसके लिए? Red phosphorus plus Br2. Red phosphorus plus Br2 और इसके लिए क्या use करेंगे हम लोग? Red phosphorus plus I2. तो by using that we can prepare this two reagents. ये चीज ध्यान में रखो, हम लोग रिएक्शन के टाइम पे इसको रिपीट भी करेंगे. नाउ जब मुझे PCl5 बनाना है तो PCl5 है ये क्या रहता है? स्टेबल. तो मतलब इसमें कोई भी इन सीटू जनरेशन करने की जरूरत नहीं है. लेकिन अगर मैं PBr5 और Pr5 तो ये क्या होता है तुम्हारा? डज नॉट एग्जिस्ट. मतलब ये हाईली अनस्टेबल होता है. मींस मुझे फास्फोरस पेंटालाइड में एक ही रिएजेंट पढ़ना है PCl5, but phosphorus trihalide में मुझे कितने reagent पढ़ने हैं? तीन reagent, जिसमें से PCl3 क्या है? Stable है. Remaining two reagents are unstable. वो reagent क्या है? Unstable. So let's see. And but दोनों reagent का काम क्या है? Both reagent can convert alcohol into alkyl halide. Now हम लोग one by one इसके reaction देखेंगे. First we can see the reaction of alcohol with the phosphorus trihalide. फास्फोरस ट्राइहैलाइड के साथ क्या होगा हम लोग रिएक्शन को देखेंगे. ओके, नेक्स्ट वी कैन सी रिएक्शन विद फास्फोरस ट्राइहैलाइड, दैट इज PX3, राइट? तो रिएक्शन विद फास्फोरस ट्राइहैलाइड में अगर हम लोग देखेंगे तो एक फास्फोरस ट्राइहैलाइड क्या करता है? तीन अल्कोहल को किस में कन्वर्ट करता है? अल्काइल हैलाइड में. तो वन फास्फोरस ट्राइहैलाइड कैन कन्वर्ट 3 मॉलिक्यूल ऑफ अल्कोहल इनटू अल्काइल हैलाइड. तो अगर हम लोग इसका जनरल रिएक्शन लिखते हैं तो हम लोग क्या लिख सकते हैं? व्हेन ROH रिएक्टेड विद PX3, इसके साथ व्हेन ROH रिएक्टेड विद PX3,
ये क्या फॉर्म करता है, RX plus H3PO3, क्या फॉर्म करता है RX plus H3PO3। यहां पे जो बाय प्रोडक्ट है फॉस्फोरस एसिड, ये फॉस्फोरस एसिड बाय प्रोडक्ट है, ये बाय प्रोडक्ट हमेशा क्या रहता है, कॉमन रहता है। तो वेन एवर दिस रिएक्शन कैन बी कैरिड आउट, यू ऑलवेज रिमेंबर हियर फॉस्फोरस ट्रायलाइट कैन कन्वर्ट थ्री मॉलिक्यूल ऑफ अल्कोहल इनटू थ्री मॉलिक्यूल ऑफ अल्काइल हैलाइड एंड द बाय प्रोडक्ट इज ऑलवेज सेम। यहाँ पे बाय प्रोडक्ट कभी भी चेंज नहीं होगा। फॉर द इफेक्टिव रिएक्शन वी जस्ट ऐड हीट, हम तो इसको अगर थोड़ा हीट कर देते हैं तो रिएक्शन क्या हो जाएगा और इफेक्टिवली होगा, राइट। अब यहाँ पे क्या करना है तुमको, एक्स को रिप्लेस करके PCl3 लगाओगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सपोज मैं यहाँ पे PX3 की जगह यहाँ पे क्या लगा रहा हूँ, मैंने PCl3 लगाया, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा तुम्हारा Cl। रिएक्शन को बैलेंस करेंगे तो तीन लिख सकते हैं, बिकॉज यहाँ पे तीन Cl है, तीनों Cl को OH यहाँ पे रिप्लेस कर सकता है, राइट। अगर मैंने यहाँ पे PBr3 लगाया तो यहाँ पे भी क्या मिलेगा मुझे, Br। अगर मैंने यहाँ पे Pi3 लगाया तो यहाँ पे भी क्या मिलेगा मुझे, अल्काइल हाइड्राइड मिलेगा। बट बेटा एक चीज क्या ध्यान में रखना है कि ये जो बाय प्रोडक्ट है ये हमेशा कॉमन है, चाहे तुम लोग यहाँ पे अल्काइल, चाहे तुम लोग यहाँ पे फॉस्फोरस ट्राइक्लोराइड यूज करो, फॉस्फोरस ट्राइब्रोमाइड यूज करो, या फिर फॉस्फोरस ट्राइआयोडाइड यूज करो, तुम्हारा बाय प्रोडक्ट फॉस्फोरस एसिड सबके लिए क्या रहेगा, कॉमन रहेगा। बिकॉज देखो यहाँ पे हो क्या रहा है, यहाँ पे कहीं पे भी हाइड्रोजन नहीं आ रहा, बराबर है, यहाँ पे कहीं पे भी हाइड्रोजन नहीं आ रहा है, फॉस्फोरस के साथ कौन आ रहा है, OH ग्रुप। चाहे तुम लोग यहाँ पे PCl3 यूज करोगे तो भी उसके साथ तीन OH आएगा, तो प्रोडक्ट क्या मिलेगा, ये मिलेगा। इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते POH OH OH, देखो यही चीज है, तीन हाइड्रोजन H3, एक फॉस्फोरस P, तीन ऑक्सीजन PO3। इस रिएक्शन में क्या हो रहा है, देखो क्लोरीन और OH एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, रिप्लेस कर रहे हैं। दैट्स व्हाई चाहे PCl3 लो तो भी फॉस्फोरस के साथ तीन ऑक्सीजन आएगा, तुम लोग यहाँ पे PBr3 लो तो भी फॉस्फोरस के साथ तीन OH ग्रुप आएंगे, या तुम लोग यहाँ पे Pi3 लो तो भी फॉस्फोरस के साथ क्या आएंगे, तीन OH ग्रुप। इन दिस रिएक्शन द बाय प्रोडक्ट फॉस्फोरस एसिड इज अ कॉमन बाय प्रोडक्ट, ये बाय प्रोडक्ट क्या रहेगा, कॉमन ही रहेगा, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं आएंगे, ठीक है। यहां तक क्लियर हुआ, राइट। नाउ अब देखो यहाँ पे इसका मैकेनिज्म क्या है, the mechanism of this reaction, हम लोग general reaction लेंगे उसके mechanism के लिए। So mechanism is not mentioned in your syllabus still, ये important है NEET JEE के लिए कि actually reaction कैसे हो रहा तुमको पता रहना चाहिए, इसलिए हम लोग यहाँ पे reaction का mechanism study करेंगे। So next is the mechanism. Mechanism is a step-by-step description of how reaction can be carried out or how reactant is converted into product. Right? तो mechanism में सबसे पहले हम लोग क्या लेते हैं? हम लोग यहाँ पे लेंगे अल्कोहल। हम लोग पहला मॉलिक्यूल अल्कोहल का लेते हैं। तो जब हम लोग अल्कोहल को लिखेंगे तो you know that oxygen has two lone pair। और जब ये PX3 के साथ रिएक्ट करेगा तो यहाँ पे हम लोग PX3 को ऐसे लिख लेते हैं PXXX। एक्चुअली इसका स्ट्रक्चर क्या रहता है, डिफरेंट रहेगा यार, राइट। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, देखो हैलोजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव कंपेयर टू फॉस्फोरस, और यहाँ पे ऑक्सीजन के पास क्या प्रेजेंट है, लोन पेयर। सो ये जो ऑक्सीजन का लोन पेयर है, दिस लोन पेयर कैन अटैक ऑन फॉस्फोरस। अब जैसे ही फॉस्फोरस पे अटैक क्यों करेगा, बिकॉज हैलोजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, वो फॉस्फोरस इलेक्ट्रॉन लेके जाएगा। जब हैलोजन इलेक्ट्रॉन लेके जा रहा है तो फॉस्फोरस पे क्या चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो यहाँ पे क्या होगा, ये रिएक्शन में अगर हम लोग पहले स्टेप को खत्म करके क्या हुआ, ऑक्सीजन ने किसके साथ बॉन्ड फॉर्म कर लिया है, फॉस्फोरस के साथ बॉन्ड फॉर्म कर लिया है, मतलब यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, RO। अभी ऑक्सीजन के पास क्या प्रेजेंट है, हाइड्रोजन प्रेजेंट है, मानते हो बात को, राइट। अब ऑक्सीजन ने फॉस्फोरस पे अटैक किया तो ऑक्सीजन और फॉस्फोरस के बीच में क्या हो जाएगा, नया बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा। अब फॉस्फोरस के पास से हाइड्रोजन बाहर निकल गया तो ये हाइड्रोजन को हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, एस माइनस के बाहर निकल गया, बराबर है, ये एक्स माइनस का ऐसा, ये हैलोजन बाहर निकल गया। अब क्या हो रहा है, ये फास्फोरस के पास कितने हैलोजन बचे, दो हैलोजन बचे, एक्स एक्स, ऐसा हो जाएगा।
बट इस केस में क्या हो रहा है, ऑक्सीजन के वैलेंस ही दो है, पहले सेटिस्फाइड था, बट जैसे ही ऑक्सीजन ने फास्फोरस के साथ बॉन्ड फॉर्म किया, या ऑक्सीजन की तीन बॉन्ड हो गए हैं, दैट्स व्हाई वहां पे उसने अपने वैलेंस से ज्यादा बॉन्ड फॉर्म कर लिया है, यहाँ पे क्या चार्ज आएगा पॉजिटिव। अब ऑक्सीजन पे जैसे ही पॉजिटिव चार्ज आता है, ऑक्सीजन अपने पॉजिटिव चार्ज को क्या करेगा, न्यूट्रलाइज करने के लिए, कहा से क्या करेगा वहां पे उसको न्यूट्रलाइज करना है। अब यहां से x माइनस भी बाहर निकला है, तब अब क्या होगा, ये जो x माइनस है ये क्या करेगा, इस r पे अटैक करेगा, जैसे r पे अटैक करेगा ये बॉन्ड किस पे शिफ्ट हो जाएगा, ऑक्सीजन की तरफ। तो यहाँ पे इस रिएक्शन करने के बाद मुझे क्या मिल रहा है, यहाँ पे देखो एक चीज क्या मिलेगा, r और x के बीच में बॉन्ड फॉर्म हो गया, क्या मिला, rx। rx मतलब क्या है, अल्काइल हैलाइड। यहाँ पे हम लोग x ले लेंगे, right. अब साथ में क्या निकला, बाय प्रोडक्ट क्या निकला, तो बाय प्रोडक्ट क्या, तुम्हारे पास फास्फोरस है ना, फास्फोरस के पास क्या प्रेजेंट है, ये एक x ग्रुप प्रेजेंट है, इसके पास दूसरा x ग्रुप प्रेजेंट है, और साथ में भी फास्फोरस, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो गया, मतलब क्या बचा, OH, यहाँ पे क्या बचा, OH बचा, मतलब इस ओवरऑल रिएक्शन में तुमको क्या दिख रहा है कि OH ग्रुप रिप्लेस बाय हैलोजन, बट दिस इज द करेक्ट वे। नाउ ऐसे ही और दो स्टेप होंगे इस रिएक्शन, फिर क्या होगा, इसके साथ सेकंड मॉलिक्यूल ऑफ अल्कोहल क्या करेगा, रिएक्ट करेगा ROH, सेकंड अल्कोहल, यहां पे फर्स्ट अल्कोहल मॉलिक्यूल यूज हुआ, यहां पे सेकंड अल्कोहल अटैक करेगा, फिर क्या होगा, ये जो अल्कोहल मॉलिक्यूल है लोन पेयर ऑफ दिस OH, इट कैन अटैक ऑन फास्फोरस, यहां से फिर क्या होगा, तुम्हारा एक हैलोजन बाहर निकलेगा, हैलोजन कैसे निकलेगा, एज एक्स माइनस बाहर निकल जाएगा, ओवरऑल रिएक्शन में बचेगा क्या, ये तुम्हारा आर ग्रुप है, आर के पास ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन है, ये ऑक्सीजन किसको अटैच हुआ, फास्फोरस, फास्फोरस के पास क्या प्रेजेंट है, एक्स, और क्या प्रेजेंट है, OH, है ना, इसके पास क्या प्रेजेंट है, ये हैलोजन बाहर निकल गया, तो फास्फोरस के पास क्या है, एक एक्स ग्रुप है, और एक क्या है तुम्हारा यहाँ पे OH ग्रुप, यहाँ पे देखो क्या है, एक फास्फोरस के पास एक्स, और एक क्या है तुम्हारा OH ग्रुप है। अब फिर से यहाँ पे क्या आएगा, ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा, फिर क्या होगा, ये जो तुम्हारा x माइनस, इट कैन अटैक ऑन r, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा, ये होने के बाद क्या मिलेगा अपने को, यहाँ पे r और x, मतलब क्या मिला, RX, सेकंड मॉलिक्यूल ऑफ अल्काइल हैलाइड मिला, बाय प्रोडक्ट में क्या निकलेगा, अब यहाँ पे बचा क्या, देखो फास्फोरस, फास्फोरस के पास क्या बचा है, एक हैलोजन, ये एक OH ग्रुप, और जो नया ग्रुप इंट्रोड्यूस हुआ है, नया ये देखो OH ग्रुप एक और इंट्रोड्यूस हुआ, स्टिल फास्फोरस हैविंग वन हैलोजन, तो यहां पे क्या होगा, तीसरा मॉलिक्यूल ऑफ अल्कोहल आएगा, देखो वही रिएक्शन रिपीट हो रहा है, अब फिर से OH क्या करेगा, फास्फोरस पे अटैक करेगा, यहां से हैलोजन क्या हो जाएगा, बाहर चले जाएगा, ठीक है, हैलोजन बाहर जाने के बाद क्या मिलेगा अपने को, ROH, ये ऑक्सीजन ने इस फास्फोरस पे अटैक किया P, और हैलोजन निकल गया तो फास्फोरस के पास क्या बचा, दो OH ग्रुप, क्या बचा है, दो OH ग्रुप, OH। अब यहां से क्या निकला, हैलोजन निकला तो कैसे निकलेगा, X माइनस तो के निकलेगा, जैसे क्या निकलेगा, यहां पे प्लस साइन आ जाएगा, अब यहाँ पे क्या होगा, दिस x कैन अटैक ऑन दिस r, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा, क्या मिलेगा अपने को, यहाँ पे rx थर्ड, प्लस यहाँ पे क्या निकलेगा, p OH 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 एंड दिस इज नथिंग बट H3PO4, तो दैट सॉरी H3PO3, तो दैट इज द एक्चुअल मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन, इस प्रकार से रिएक्शन होता है। ये जो हमने रिएक्शन देखा है, इस रिएक्शन को हम लोग यहाँ पे जस्टिफाई किए बाय यूजिंग मैकेनिज्म। अब यहाँ पे देखो कितने अल्कोहल मॉलिक्यूल यूज हुआ है, तो यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे, फर्स्ट अल्कोहल, दिस इज द सेकंड अल्कोहल, एंड दिस इज थर्ड अल्कोहल, तीन अल्कोहल यूज हुआ है, हमने तीन अल्कोहल यूज किया है, हाउ मेनी PX3 मॉलिक्यूल यूज, वन, उसी से नए नए मॉलिक्यूल बनते गए। हाउ मेनी प्रोडक्ट, अल्काइल हैलाइड कितने फॉर्म हुए यहाँ पे, तो अल्काइल हैलाइड कितने फॉर्म हुए यहाँ पे, गिनो, this is the first alkyl halide it can form, this is the second alkyl halide it can form, and this is the third, okay,
This is the third alkyl halide it can form. Byproduct kya tha? H3PO3. Byproduct kya hai? H3PO3. So this is the actual mechanism of reaction ki is tarike se kya hota hai? Reaction with phosphorus halide ka mechanism kya hota hai? Carried out hota hai. समझ में आया था राइट? अगर नहीं समझा तो एक बार वीडियो को पॉज करो, फिर से उसको रिवाइंड करके देखो राइट। अब देखो एक मैं तुमको शॉर्ट में उसको कैसे याद रखना है वो हम लोग यहाँ पे सीखेंगे। ये हो गया एक्चुअल मैकेनिज्म, बट एग्जाम में हमको इसको मैकेनिज्म को नहीं लिखना बिकॉज इट इज नॉट इंक्लूडेड इन योर सिलेबस। ये सिर्फ तुम्हारे समझने के लिए था। तो हम लोग रिएक्शन को कैसे याद रखेंगे, सर इतना बड़ा मैकेनिज्म दिमाग में नहीं जाता है क्या करेंगे, तब तुमको क्या करना है, एक शॉर्ट में ट्रिक दे रहा हूं उसके द्वारा हम लोग, बट वो मैकेनिज्म नहीं है तो बोलोगे सर कुछ भी बता रहे करके राइट। सो यू जस्ट सी दैट ना, इसी मैकेनिज्म इसी रिएक्शन को हम लोग अभी शॉर्ट में पढ़ते हैं। तो हमने यहाँ पे देखा अपने पास क्या था, PX3 था, फॉस्फोरस ट्राइहैलाइड था, बराबर है। अब इस फॉस्फोरस ट्राइहैलाइड जो है, अब इसको मुझे अल्कोहल के साथ, एक चीज हमने क्या देखा था कि एक फास्फोरस ट्राइहैलाइड कितने अल्कोहल यूज करता है, कितने, तीन अल्कोहल यूज करता है। तो तीन अल्कोहल लिख लो यहाँ पे, एक इधर लिख रहा है, एक इधर लिख रहा है और एक इधर लिख रहा है, लिख लिया तीन अल्कोहल। अभी रिएक्शन में क्या करना, हमने एक चीज देखा है कि यहाँ पे क्या होता है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, हैलोजन को कौन रिप्लेस करता है, OH ग्रुप रिप्लेस करता है। तो यहाँ पे भी क्या करना है तुमको, ये OH ग्रुप को फास्फोरस के पास लेके जाओ, इसको इसके पास दे दो, ये हैलोजन को R को दे दो, OH को फास्फोरस को दे दो, ये OH ग्रुप को फास्फोरस को दे दो, ये हैलोजन को R को दे दो, ठीक है। इतना तुमको याद रखना है, ठीक है। तो ये सब चीजें तुमको याद रखना है, मतलब क्या करना है तुमको, सिर्फ हैलोजन को एक्सचेंज करना है। एक्सचेंज करके देखो अभी क्या हुआ, यहाँ पे क्या मिलेगा, सेंटर पे फास्फोरस। अब ये हैलोजन ने इस OH को रिप्लेस करेगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, OH, यहाँ पे क्या आ जाएगा तुम्हारा RX आ जाएगा। ये हैलोजन OH को रिप्लेस करो तो यहाँ पे क्या आ जाएगा तुम्हारा, ये OH हैलोजन को रिप्लेस करेगा तो OH, और यहाँ पे क्या आ जाएगा तुम्हारा RX आ जाएगा। अब थर्ड स्टेप में क्या करना है, ये फास्फोरस, ये हैलोजन और OH को एक्सचेंज करो, फास्फोरस के पास क्या आ जाएगा OH, और इसके पास क्या आ जाएगा। तो क्या हुआ देखो, यहाँ पे तीन अल्काइल हैलाइड मिले, प्लस यहाँ पे क्या मिला तुमको, यहाँ पे H3PO3 फास्फोरिक एसिड मिला। यहाँ पे कितने अल्काइल हैलाइड यूज किए हमने, सॉरी कितने अल्काइल फास्फोरस हैलाइड यूज किए, एक PX3, कितने अल्कोहल यूज किए, तीन। तो दिस इज द वेरी शॉर्ट वे बाय विच वी कैन लर्न द मैकेनिज्म, और यू जस्ट बाय हैड द रिएक्शन की कैसे हमको लिखना है। तो बस क्या करो, OH और हैलोजन को वहां पे क्या करना है तुमको, एक्सचेंज करना है राइट। अब इससे रिलेटेड एग्जांपल्स में तुमको कुछ भी दे देगा, तुमको एग्जांपल्स सॉल्व करते आना चाहिए। तो बाय प्रोडक्ट क्या रहेगा हमेशा सेम रहेगा, हम लोग यहाँ पे दो तीन एग्जांपल्स इसके देखते हैं ना। सपोज हम लोग एक एग्जांपल देखेंगे, CH3CH2OH when reacted with PCl3, इसको हीट करो, CH3CH2CH CH3CH3OH, यहां पे हम लोग PBr3 यूज कर सकते हैं, CH3CH2CH CH3OH, यहां पे हम लोग Br3 भी यूज कर सकते हैं। अभी क्या ध्यान रखना है, रिएक्शन लिख देंगे से चलेगा नहीं, अब यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, PBr3 है तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, रेड फास्फोरस प्लस Br2, यहाँ पे क्या लिखेंगे, रेड फास्फोरस प्लस I2, क्या होता है यहाँ पे NC2। ये सब चीजों का तुमको ध्यान रखना है राइट। अब यहाँ पे क्या होगा, क्लोरीन रिप्लेस करके OH, बट हमने मैकेनिज्म में क्या देखा था, कितने अल्कोहल मॉलिक्यूल को कन्वर्ट करता है, 3 3 3। प्रोडक्ट में क्या करना है, OH को रिप्लेस करके हैलोजन लगाना है, क्या मिलेगा प्रोडक्ट, CH3CH2Cl प्लस बाय प्रोडक्ट H3PO3। ये बाय प्रोडक्ट हमेशा क्या रहेगा, कॉमन रहेगा। यहाँ पे क्या मिलेगा, CH3CH2C CH3CH3Br प्लस यहाँ पे क्या मिलेगा, H3PO3। यहाँ पे क्या मिलेगा, CH3 CH2
CH CH3R plus H3PO3. यहाँ पे रिएक्शन को बैलेंस कर दो. तो इन दिस वे हम लोग और भी एग्जांपल्स बना सकते हैं. तुम लोग क्या करो, अल्काइल ग्रुप को अपने मन से चेंज करते जाओ और बहुत सारे एग्जांपल्स यहाँ पे प्रैक्टिस करो. ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ऐसा, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना तुम्हारे लिए बेटर है, राइट? तो जितना ज्यादा प्रैक्टिस कर सकते हो उतना ज्यादा तुमको इसका प्रैक्टिस करना है, ये चीज का ध्यान रखो, राइट? तो यहाँ पे हम लोग खत्म करते हैं रिएक्शन विद फॉस्फोरस ट्रायलाइड. तो ओवरऑल इसमें क्या मिला, अल्कोहल इज कन्वर्टेड इनटू अल्काइल हैलाइड. बाय प्रोडक्ट हमेशा क्या निकला, फॉस्फोरस एसिड हमेशा क्या निकलता है यहाँ पे, बाय प्रोडक्ट, राइट? नाउ नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं हम लोग, रिएक्शन विद फॉस्फोरस पेंटा हैलाइड. Next, we can start with the phosphorus pentahalide. Now, again, we can see that phosphorus pentahalide ek hi reagent hai, that is PCl5. PBr5 and PR5 are highly unstable. So, humko yahan pe ek hi reagent padhna hai, that is phosphorus pentahalide, pentachloride. Means, is method se hum log kya bana sakte? Sirf alkyl chloride bana sakte, baki ke hum log reagent, बाकी के हम लोग अल्काइल ब्रोमाइड और अल्काइल आयोडाइड हम लोग प्रिपेयर नहीं कर सकते. तो यहाँ एक ही रिएजेंट पढ़ना अपने को, फॉस्फोरस पेंटा हैलाइड. क्या पढ़ेंगे हम लोग यहाँ पे, फॉस्फोरस पेंटा हैलाइड, एक ही हमको रिएजेंट यहाँ पे पढ़ना है, राइट? पेंटा हैलाइड की जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, क्लोराइड, दैट इज BCl5. अब इस रिएक्शन में क्या होगा, एक चीज देखते हैं, जनरल रिएक्शन देखते हैं. पहले ROH अल्कोहल, हमने क्या ले लिया, अल्कोहल. नाउ व्हेन अल्कोहल रिएक्टेड विद PCl5 और इसको अगर हमने यहाँ पे क्या क्या हीट किया, तो यहाँ पे एक्सपेक्टेशन क्या, जैसे फॉस्फोरस ट्राइक्लोराइड में देखा था, एक फॉस्फोरस ट्राइक्लोराइड क्या कर रहा था, क्या कर रहा था, तीन अल्कोहल को अल्काइल हैलाइड में कन्वर्ट कर रहा था. तो हमारे एक्सपेक्टेशन क्या रहते हैं कि सर यहाँ पांच है, पांच हैलोजन है, तो यहाँ पे पांच अल्कोहल को कन्वर्ट होना चाहिए, बट ऐसा नहीं होता. हाथी के दांत दिखाने के कुछ और होते, खाने के कुछ और होते. यहाँ पे ऐसा है, बड़ा मॉलिक्यूल है बट पांच नहीं करेगा. यहाँ पे ये जो तुम्हारा फॉस्फोरस पेंटाक्लोराइड है, ये सिर्फ क्या करता है, एक ही अल्कोहल को एक ही अल्काइल क्लोराइड में कन्वर्ट करता है. यहाँ पे बाय प्रोडक्ट जो बनता है, एक गैसियस बाय प्रोडक्ट HCl और दूसरा जो बाय प्रोडक्ट है वो क्या रहता है, नॉन गैसियस फॉर्म में रहता है, राइट? नाउ अब यहाँ पे हम लोग इस रिएक्शन को देखते हैं, तो यहाँ पे भी क्या होगा, तुम्हारा क्लोरीन को कौन रिप्लेस करेगा, OH. अब इस रिएक्शन को अगर हम लोग समझते हैं तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, RCl प्लस HCl प्लस POCl3. ये कैसे हम लोग देखेंगे, नाउ यहाँ पे HCl के ऊपर हम लोग एरो देते हैं, एरो का इंडिकेट करता है HCl गैस से, वो बन के बाहर निकल गया. इस रिएक्शन में एक अल्कोहल किसमें कन्वर्ट हुआ, एक अल्काइल हैलाइड. नाउ बाय प्रोडक्ट क्या है, HCl हाइड्रोजन क्लोराइड, और ये क्या रहता है, फॉस्फोरस ऑक्सी क्लोराइड. इसका एक्चुअल स्ट्रक्चर क्या है, पी डबल बॉन्ड ओ Cl, Cl, Cl. It is called as phosphorus oxychloride. Now, अब पहले इसका रिएक्शन का मैकेनिज्म देखते हैं हम लोग, कैसे रिएक्शन हो रहा है. So, if you see the mechanism, तो मैकेनिज्म में क्या हो रहा है, सबसे पहले हम लोग पिछले बार जैसा लिख लेंगे ROH, ऑक्सीजन के पास क्या प्रेजेंट है, दो लोन पेयर. PCl5, इसका स्ट्रक्चर क्या रहेगा, ट्राइगोनल बायपिरामिडल ऐसा इसका स्ट्रक्चर रहता है, ठीक है. अब यहाँ पे क्या होगा, ये जो लोन पेयर है, दिस लोन पेयर कैन अटैक ऑन फास्फोरस, कोई भी एक क्लोरीन को यहाँ से बाहर निकाल दो, निकाल दिए. अब यहाँ पे क्या बचा तुम्हारे पास, OH ने फास्फोरस से बॉन्ड फॉर्म कर दिया, तो क्या बचा तुम्हारे पास, ROH. ये इतना ग्रुप इसका, ये हाइड्रोजन को मैंने ऐसा लिखा. अब ऑक्सीजन और फास्फोरस के बीच में क्या बॉन्ड हुआ, बॉन्ड फॉर्म हुआ OP. फास्फोरस से एक क्लोरीन चले गया, मतलब क्या निकला यहाँ से, Cl माइनस निकल गया. ये जो क्लोरीन बचा क्या फास्फोरस के पास, चार क्लोरीन बचा, Cl, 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 Cl. इस तरीके का स्ट्रक्चर हो गया. अब यहाँ पे ऑक्सीजन पे क्या चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा. नाउ नेक्स्ट स्टेप भी सेम है, क्लोरीन क्या करेगा, इस R पे अटैक करेगा, ये बॉन्ड ऑक्सीजन के पास शिफ्ट हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या मिलेगा अपने को, सबसे पहले R ने क्लोरीन पे अटैक किया, मिला तो क्या मिला, RCl मिला अल्काइल क्लोराइड.
प्लस बाय प्रोडक्ट में क्या मिलेगा, फास्फोरस के पास ऑलरेडी क्या प्रेजेंट है, चार क्लोरीन प्रेजेंट है, तो मैंने फास्फोरस के पास क्या लिखना है, Cl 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 Cl। अब फास्फोरस के पास क्या आ गया, OH, मतलब इस रिएक्शन में क्या हुआ है, ये क्लोरीन ने इस OH को क्या कर दिया, रिप्लेस कर दिया है। बट अब यहां से क्या होता है, ये जो तुम्हारा मॉलिक्यूल है इसमें भी डिसोसिएशन होता है, तो हम लोग OH बॉन्ड कैसा लिख सकते हैं, देखो यार, अब ये जो OH बॉन्ड है इसमें से ये जो ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड है ये बॉन्ड यहां शिफ्ट हो जाएगा, जैसे यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा फास्फोरस की वैलेंसी 5 है, अभी एक नया बॉन्ड हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, 6 हो जाएंगे, तो फास्फोरस क्या करेगा, यहां से क्लोरीन को रिलीज कर देगा, क्या करेगा, क्लोरीन को वहां से रिलीज कर देगा, क्लोरीन जब यहां से रिलीज होगा तो Cl माइनस, हाइड्रोजन यहां से बॉन्ड छोड़ दिया तो H प्लस, तो Cl माइनस और H प्लस मिलकर क्या बनाएंगे, यहां से क्या बनाएगा, HCl प्लस। अब फास्फोरस ऑक्सीजन के बीच में क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड हो, फास्फोरस के पास कितने क्लोरीन बचे, 3, Cl Cl Cl, and this is nothing but क्या है, PoCl3, phosphorus oxychloride. So this is the mechanism of the reaction in which only one alcohol molecule is converted into one alkyl chloride molecule. Right? ये भी mechanism तुम्हारे syllabus में नहीं है, but still मुझे लगा कि तुमको बताना चाहिए, तुम्हारे लिए helpful हो सकता है. So just go through this mechanism. Right? This is the actual mechanism of reaction. अब यहाँ पे एक चीज क्या दिख रहा है, दो बार प्रोडक्ट है, लेकिन इसमें से HCl जो वो गैसेस फॉर्म में, वो क्या हो जाएगा, रिएक्शन के साथ ऑपरेट हो जाएगा, रिएक्शन में प्रेजेंट नहीं रहेगा, ठीक है, राइट। नाउ नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं हम लोग, यहाँ पे फास्फोरस हैलाइड के हमने रिएक्शन देखा, फास्फोरस ट्राइहैलाइड एंड फास्फोरस पेंटाहैलाइड, right, phosphorus trihalide are more effective compared to the phosphorus pentahalide, because yahan pe jo phosphorus trihalide mein kya hota hai, teen alcohol ko teen alkyl halide mein convert karta hai, but yahan pe phosphorus pentahalide mein ek hi alcohol isme convert hota hai, ek alkyl halide mein convert hota hai. Now next reaction hum log dekhenge, reaction with thionyl chloride. Now next third type of reaction, reaction with thionyl chloride. This method is also used for preparation of alkyl chloride, right? तो हमने तीनों method देखा, reaction with hydrogen halide, reaction with phosphorus trihalide, reaction with phosphorus pentahalide, and last one is thionyl chloride, right? अब reaction with thionyl chloride के साथ क्या होगा? Thio means क्या होता है? Sulfur, right? जैसे carbonyl हम लोग बोलते हैं C double bond O. C डबल बॉन्ड को कौन सा ग्रुप बोलते हैं? कार्बोनिल। उस प्रकार से अगर तुम्हारा S डबल बॉन्ड हो तो इसको क्या बोलते हैं? थायोनिल। और थायोनिल के साथ यहाँ पे दो क्लोरीन अटैच है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे हम लोग? थायोनिल क्लोराइड। अगर मैं ये कार्बोनिल में लगाता तो क्या बोलते हैं उसको? कार्बोनिल क्लोराइड बोला जाता है। तो थायो मींस सल्फर, राइट, एक चीज ध्यान में रखो। तो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ थायोनिल क्लोराइड, दैट इज SOCl2, SOCl2। नाउ अब इस रिएक्शन में क्या होता है, देखो हम लोग एक अल्कोहल लेते हैं ROH, when reacted with thionyl chloride SOCl2, इसको जब हम लोग क्या करेंगे, हीट करेंगे, तो यहां पे क्या होता है, OH is replaced by Cl, ये हमको पता है, क्या मिलेगा अपने को, RCl plus, यहां पे क्या मिलेगा, HCl, और यहां पे क्या मिलेगा, SO2। तो this is the reaction, राइट, तो यहाँ पे क्या मिला, अल्काइल क्लोराइड, द एलिमिनेशन ऑफ हाइड्रोजन क्लोराइड एंड SO2। नाउ अब इस रिएक्शन में एक चीज हम लोग क्या ऑब्जर्व करते हैं, जब ये रिएक्शन हो रहा है तो यहाँ जो बाय प्रोडक्ट मिल रहा है, कौन सा बाय प्रोडक्ट, HCl एंड SO2, दोनों बाय प्रोडक्ट किस फॉर्म में है, द बाय प्रोडक्ट आर ऑलवेज प्रेजेंट इन द फॉर्म ऑफ गैस, किस फॉर्म में है, गैसियस फॉर्म में तुम्हारा बाय प्रोडक्ट प्रेजेंट है, बराबर है। अब ये गैसियस फॉर्म में तो क्या हो जाएगा, इवेपोरेट हो जाएगा, इवेपोरेट हो जाएगा तो तुम्हारे सॉल्यूशन में बचेगा क्या, रिएक्शन में बचेगा क्या, सिर्फ अल्काइल क्लोराइड, राइट, एंड दैट्स व्हाई दिस मेथड इज द बेस्ट मेथड फॉर द प्रिपरेशन ऑफ अल्काइल क्लोराइड, बिकॉज द बाय प्रोडक्ट फॉर्म आर इन गैसियस स्टेट, बाय प्रोडक्ट क्या रहता है, गैसियस स्टेट में प्रेजेंट रहने के कारण तुम्हारा जो अल्काइल हैलाइड है वो ऑलवेज किस फॉर्म में मिलता है, प्योर फॉर्म में। राइट, नाउ अब इसके हम लोग क्या करेंगे, इसका मैकेनिज्म स्टडी करते हैं। ठीक है, इसका मैकेनिज्म अगर हम लोग देखते हैं तो क्या लिख सकते हैं,
आर ओ एच सेम लोन पेयर प्लस एस डबल बॉन्ड ओ सी एल एस डबल बॉन्ड ओ सी एल सी एल। अब इस रिएक्शन में क्या होता है, ये जो लोन पेयर है बिकॉज ऑक्सीजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव टू सल्फर, तो यहां पे ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन ने पाई इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा अपने तरफ खींच लेगा। जब ये पाई इलेक्ट्रॉन को अपने तरफ खींच रहा है सिग्मा एक पाई बॉन्ड रहता है तो यहाँ पे नेगेटिव सल्फर भी क्या जाएगा पॉजिटिव, तब ये लोन पेयर क्या करेगा न्यूक्लियोफाइल ऐड करके सल्फर पे क्या करेगा अटैक करेगा, क्या मिलेगा यहाँ आर यर ओ ऑक्सीजन सल्फर पे अटैक किया बट यहाँ पे इसके पास क्या प्रेजेंट है एच प्रेजेंट है ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा एस ओ माइनस यहाँ पे क्या प्रेजेंट है सी एल सी एल है, इस तरीके का स्ट्रक्चर हो जाएगा राइट। अब यहां पे क्या हो रहा है नेक्स्ट स्टेप में, ये जो तुम्हारा मॉलिक्यूल है यहां से क्या निकला तुम्हारा, अभी साथ में हम लोग देखते हैं जैसे ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा यहाँ पे एक स्टेप हम लोग एडिशनली ले लेते हैं। अब क्या होगा ये जो नेगेटिव चार्ज है यहां शिफ्ट हो जाएगा, यहां से एक हैलोजन क्या हो जाएगा बाहर हो जाएगा, ये जो तुम्हारा यहां से हैलोजन बाहर निकला कैसे निकला एज अ सीएल माइनस ठीक है। अब यहाँ पे बचेगा क्या ये होने के बाद लोग इधर लिखते स्टेप को क्या बचा तुम्हारे पास आर ओ एच पॉजिटिव एस डबल बॉन्ड ओ यहाँ पे क्या बचा सीएल, तो हम इसको डायरेक्टली भी लिख सकते थे यहाँ पे शिफ्ट करके हम लोग इस क्लोरीन को यहाँ से बाहर निकाल सकते थे बट ऐसा एक्चुअल में नहीं होता है। बट यहाँ पे क्या हो रहा है जो ये सीएल बाहर निकला है ये कैसे निकला सीएल माइनस, अब ये सीएल माइनस क्या करेगा इस आर पे अटैक करेगा और ये बॉन्ड कहां शिफ्ट हो जाएगा इधर, तो यहाँ पे क्या मिल रहा है अपने को R और Cl, क्या मिलेगा तुमको RCl अल्काइल क्लोराइड मिलेगा प्लस बाय प्रोडक्ट में क्या निकला है S डबल बॉन्ड O Cl OH। देखो वही हुआ एक क्लोरीन रिप्लेस किसको किया उसने OH को रिप्लेस किया है ठीक है। अब आगे देखो रिएक्शन में क्या हो रहा है, ये मॉलिक्यूल जो बना है तुम्हारा एच लिख सकते हैं ये बॉन्ड यहां शिफ्ट हो जाएगा यहां से सीएल बाहर जाएगा, सीएल बाहर जाएगा तो सीएल माइनस यहां से क्या एच प्लस, ये एच प्लस और सीएल माइनस मिलके यहां से क्या निकालेंगे एच सी एल क्या बन के निकल गया प्लस यहां पे क्या बचेगा एस डबल बॉन्ड ओ इनके बीच में भी क्या है डबल बॉन्ड ओ मतलब ये क्या रहेगा एसओ टू है ना, इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं एसओ टू लिख सकते हैं ये भी गैसेस बन के बाहर निकल जाएगा। इस प्रकार से क्या होता है जब भी हम लोग अल्कोहल को थायमिन क्लोराइड के साथ रिएक्ट करते हैं तो ये भी क्या फॉर्म करता है अल्काइल क्लोराइड बट साथ में क्या निकला HCl एंड SO2 दोनों बाय प्रोडक्ट फॉर्म में किस फॉर्म में गैसियस फॉर्म में एंड हेंस द अल्काइल क्लोराइड वी कैन ऑब्टेन ऑलवेज इन प्योर फॉर्म। नाउ अब हम लोग एक कंपैरिजन करते हैं रिएक्शन विद फास्फोरस ट्राइक्लोराइड पेंटाक्लोराइड एंड थायमिन क्लोराइड व्हिच वन इज द मोर इफेक्टिव वो हम लोग यहाँ पे देखें। Let's see, यहाँ पे हमने तीनों रिएक्शन लिखा है, we have reaction with phosphorus trichloride, phosphorus pentachloride and thionyl chloride, we know that यहाँ पे भी क्या होगा, chlorine को OH replace करेगा, chlorine को OH replace करेगा, chlorine को OH, हमने already reactions देखा है with their mechanism, product हमको तीनों केस में सेम मिलेगा। Now, यहाँ पे question पूछा जाता है, among these three reagent, which is the most suitable method for the preparation of alkyl chloride? तो यहाँ पे इसका आंसर तुमको लिखना है रिएक्शन विद थायोनिल क्लोराइड इज अ मोस्ट सुटेबल मेथड फॉर द प्रिपरेशन ऑफ अल्काइल क्लोराइड बिकॉज द प्रोडक्ट फॉर्म ऑलवेज इन प्योर फॉर्म, यहाँ पे जो अल्काइल क्लोराइड मिल रहा है वो किस फॉर्म में रहेगा प्योर फॉर्म में। रीजन क्या है इसके साथ जो बाय प्रोडक्ट है HCl एंड SO2 वो ऑलवेज किस फॉर्म में रहता है दे ऑलवेज प्रेजेंट इन गैसियस फॉर्म और गैसियस फॉर्म में होने के कारण क्या होता है ये जो तुम्हारा ऑपरेट हो जाएगा जो भी अल्काइल क्लोराइड मिलेगा वो क्या मिलेगा प्योर फॉर्म में, जबकि PCl5 के साथ HCl गैस निकल जाएगा बट अल्काइल क्लोराइड के साथ फास्फोरस ऑक्सीक्लोराइड रहेगा उसको सेपरेट करने के लिए मुझे फिर से प्रोसेस करना पड़ेगा। यहाँ पे जो भी बाय प्रोडक्ट है फास्फोरस एसिड वो भी क्या रहेगा रिएक्शन में प्रेजेंट रहेगा, मीन्स दोनों केस में जो अल्काइल क्लोराइड मिल रहा है इट इज नॉट प्रेजेंट इन प्योर फॉर्म एंड दैट्स व्हाई रिएक्शन विद थायोनिल क्लोराइड इज द बेस्ट मेथड फॉर द प्रिपरेशन ऑफ अल्काइल हैलाइड। तो यहाँ पे अपना रिएक्शन विद प्रिपरेशन ऑफ अल्काइल हैलाइड यहाँ पे फिनिश होता है। तो हमने कौन कौन से रिएजेंट देखे हैं
जस्ट उसको एक बार तुम लोग रिकॉल कर लो, फर्स्ट रिएक्शन विद हाइड्रोजन हैलाइड जिसमें हमने रिएक्शन विद HCl, HBr, HI देखा है, रिएक्शन विद फास्फोरस ट्राइहैलाइड जिसमें हमने फास्फोरस ट्राइक्लोराइड, फास्फोरस ट्राइब्रोमाइड, फास्फोरस ट्राइहाइड्रेट देखा है, देन रिएक्शन विद फास्फोरस पेंटहैलाइड जिसमें हमने क्या देखा है, फास्फोरस पेंटाक्लोराइड, फास्फोरस पेंटाब्रोमाइड एंड फास्फोरस पेंटाआयोडाइड, बट इन विच फास्फोरस पेंटाक्लोराइड इज अ स्टेबल, रिमेनिंग टू आर डज नॉट एग्जिस्ट, राइट। नेक्स्ट रिएक्शन विद थायमिन क्लोराइड हमने देखा है, तो बेस्ट मेथड कौन सा है, रिएक्शन विद थायमिन क्लोराइड, बिकॉज़ द बाय प्रोडक्ट फॉर्म आर इन गैसियस फॉर्म। नाउ अब मैं जितने भी रिएक्शन हमने पढ़ा है उसका मैं तुमको स्लाइड शो कर रहा हूँ, एक के बाद एक तुम लोग देख लो और सारे चीजें एक बार हम लोग रिकॉल कर लेते हैं, राइट। पहला जो रिएक्शन पढ़ा था रिएक्शन विद हाइड्रोजन हैलाइड जिसमें हमने देखा था रिएक्शन विद HI, HBr, HCl, HCl के लिए कैटालिस्ट हमने यूज किया था एनहाइड्रस ZnCl2 सीएल टू। नेक्स्ट रिएक्शन विद फास्फोरस हैलाइड, यहाँ पे हमने देखा था फास्फोरस ट्राइहैलाइड, फास्फोरस पेंटाहैलाइड, राइट। जनरल रिएक्शन क्या था, यहाँ पे अल्कोहल को जब हम लोग PX3 PCl PX5 के साथ रिएक्ट करेंगे तो क्या मिलेगा, अल्काइल हैलाइड। यहाँ पे ट्राइहैलाइड के साथ तीन रिएजेंट थे PCl3, PBr3, PiR3, इसमें से यहाँ पे हम लोग देखेंगे PCl3 स्टेबल, दोनों अनस्टेबल, तो उसको हमने कैसे प्रिपेयर किए थे, In situ प्रिपेयर करने के लिए हमने क्या यूज किया था, रेड फास्फोरस पर एंड ब्रोमीन फॉर PBr3, रेड फास्फोरस प्लस आयोडीन किसके लिए यूज किया था हमने, PiR3 के साथ। जनरल रिएक्शन देखो, जब अल्कोहल रिएक्ट विद फास्फोरस ट्राइहैलाइड इट कैन फॉर्म अल्काइल हैलाइड विद फास्फोरस एसिड। नेक्स्ट मैकेनिज्म भी हमने यहाँ पे देखा है, यू जस्ट रिमेम्बर यहाँ पे हमने तीन रिएक्शन भी देखो दिया हुआ है, इनका इनसिटू बाय प्रोडक्ट हमेशा क्या रहेगा तुम्हारा, सेम रहेगा, वो भी चीज तुमने ऑब्जर्व किया। देन रिएक्शन विद फास्फोरस पेंटाहैलाइड, मिनट इसको साइड कर देता हूँ, राइट। तो यहाँ पे क्या मिला है, फास्फोरस ऑक्सीक्लोराइड एंड HCl मिला हुआ है, दिस इज द मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन, राइट। नेक्स्ट रिएक्शन विद थायमिन क्लोराइड, यहाँ पे बाय प्रोडक्ट क्या मिला, SO2 एंड HCl, बेस्ट मेथड फॉर द प्रिपरेशन ऑफ अल्काइल क्लोराइड बिकॉज़ बोथ बाय प्रोडक्ट आर इन गैसियस फॉर्म, हेंस अल्काइल हैलाइड इज मोस्ट इंपॉर्टेंट, राइट। तो यहाँ पे तुम्हारा टॉपिक यहाँ पे हम लोग खत्म करते हैं, यहाँ पे तो फॉर्मेशन ऑफ अल्काइल हैलाइड हमने यहाँ पे पूरा कंप्लीट किया हुआ है, तो आज यही पे स्टॉप करते हैं। कल जब हम लोग नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे तो वहां पे हम लोग पढ़ेंगे एलिमिनेशन रिएक्शन ऑफ अल्कोहल, दैट इज बीटा एलिमिनेशन, फॉर्मेशन ऑफ अल्कीन एज वेल एज ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल। सो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज लाइक द वीडियो, सब्सक्राइब द वीडियो एंड मेक कमेंट। इफ यू फेस एनी डिफिकल्टी यू कैन कॉल मी और व्हाट्सएप मी। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।